अरे यार, मेरे ट्रैक्टर में पेट्रोल खत्म हो गया है। अब मैं पेट्रोल कहाँ से डलवाऊंगा? मेरे को तो कोई पेट्रोल पंप भी नहीं मिल रहा है। और इतने सारे सामान को मैं कैसे लेके जाऊंगा? अरे वाह, मेरे को पेट्रोल पंप दिख गया है। अब मैं मेरे ट्रैक्टर की टंकी फुल करवा लूंगा। इसके बाद मेरा पेट्रोल ट्रैक्टर बहुत लंबा चलेगा। अब मैं जल्दी से इसके अंदर पेट्रोल डाल लेता हूँ। पेट्रोल वाले फटाफट से मेरा ट्रैक्टर फुल कर दे। अब इसने मेरा ट्रैक्टर में टंकी फुल कर दिया, लेकिन मैंने इसको पैसा ही नहीं दिया। मज़ा आया, बगलो बगलो।